لا حول ولا قوه الا بالله العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله آل الله لا سيما بقيه الله والعنة الله على آلهم آل الله من يوم هذا الى لقاء الله أما بعد فقد قال الله في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون صدق الله العظيم مؤمنين سورة اعراف کا یہ آخری سلسلہ ہے جو آیت پڑھنے کا شرف حاصل کرا ہے وہ 188 آیت ہے 188 ترجمہ اس طریق سے آپ فرما دیجئے کہ میں اپنے نفع اور نقصان کا کوئی اختیار نہیں رکھتا مگر وہی جو خدا چاہے اور اگر میں غیب کی باتیں جانتا ہوتا تو میں اپنے لیے بہت سے فائدے جمع کر لیتا اور مجھے کوئی ضرر نہیں پہنچتا بس میں تو مومنین کو ڈرانے والا اور خوشخبری سنانے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے سرکار سے فرمایا کہ صاف صاف کہہ دو کہ مجھے کوئی غیب کا علم نہیں، میں صرف خوشخبری اور ڈر سنانے والا ہوں، اور اگر مجھے کوئی غیب کا علم ہوتا تو میں اپنے لیے کوئی فائدے کئی فائدے جمع کر لیتا اور مجھے کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا۔ تو بار بار اللہ نے یہ کہلوایا کہ غیب کا علم خالص خدا کے پاس، اس کے اندر خاص طور سے، کیونکہ سرکار سے لوگ پوچھنے آتے تھے مکے کے اندر کہ اگر آپ نبی ہیں، آپ دعویٰ کرتے تو ہمیں کچھ باتیں بتا دیں جس سے ہمارا فائدہ ہو جائے، جیسے کہ کون سی چیز مہنگی ہونے والی ہے مارکیٹ میں یا کون سی چیز سستی ہونے والی ہے، اس حساب سے ہم اس کا بزنس کریں، یا یہ کہ کون سی زمین میں بارش ہونے والی ہے، وہ کس میں نہیں ہونے والی، تاکہ اس حساب سے وہاں رہیں۔ تو اس طریقے سے پوچھا کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے صاف جواب دلوا دیا کہ میرا ایسا سلسلہ ہی نہیں ہے، جو بھی ان کو غیب ملتا تھا وہ وحی کے ذریعے ملتا تھا، الہام کے ذریعے ملتا تھا، لیکن جتنا اللہ چاہتا تھا۔ اس پہ بھی آیتیں ہیں لیکن اس کو ہم ڈیٹیل میں نہیں جا رہے ہیں آیتوں کو، لیکن اس وقت جو اس سے جو خاص چیز اللہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ایبسولوٹ جو بتا رہا تھا کہ غیب علم خدا کے پاس، وہ اللہ دی خلقکم من نفس واحدہ وجعل منہا زوجہا لیسکنوا الیہا فلما تغشاہا حملت حملا خفیفا فمرت بہ فلما اثقلت دعوا اللہ ربہا لئن آتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین۔ بہت خوبصورت آیت ہے، ترجمہ پڑھتا ہوں۔ وہی تو ہے جس نے تمہیں ایک نفس سے خلق فرمایا، اب رکتا ہوں تاکہ جلدی لے جائے، وہی تو ہے جس نے تمہیں ایک نفس سے خلق فرمایا، کون وہ نفس؟ آپ کے والد صاحب، وہ ہے نا نفس، ہر ایک کو اللہ نے اپنے والد سے خلق کرایا، پھر آگے ترجمہ چلتا ہے، اور اسی کی جن سے اس کا جوڑا بنایا، جو اس کی بیوی ہے وہ اسی کی اسپیسیز سے ہے نا، اس کی بیوی ہوگی جو اس کے مطلب کہ اس کی جو بیوی ہے وہ اس کے جنس سے ہے جس کے ذریعے بچہ پیدا ہوتا، تو پھر سے میں ترجمہ پڑتا، وہی جو جس نے تمہیں ایک نفس سے خلق فرمایا اور اسی کی جنس سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے، میاں بیوی کا رشتہ ہے وہ سب کا، اس سے سکون حاصل ہو، پھر جب مرد عورت کو ڈھانپ لیا، تو جب مرد عورت کو ڈھانپے ہے نا کہ مباشرت کری، تو اس نے ہلکا سا حمل محسوس کیا، تو ایک چھوٹا سا مطلب جس کو کہ انگلش زائگوٹ کہتے ہیں، نطفہ جا کے جم جاتا رہے میں، اس کا اللہ ذکر کر رہا، تو اس سے ہلکا سا حمل محسوس کیا، جو کہ بہت ہلکا ہوتا ہے، اس وقت وزن شروع میں جب زائگوٹ بنتا ہے یعنی حمل ٹھہرتا ہے تو بہت ہلکا ہوتا ہے، جس سے لیے وہ ترجمہ چلتا ہے، جس سے لیے وہ چلتی رہی، جب اسے وزن محسوس ہوا، یعنی جب بچہ بڑا ہوا پیٹ میں، جب وزن محسوس ہوا
तो दोनों ने अपने परवरदिगार अल्लाह से दुआ तलब की। फिर जब वो बच्चा बड़ा हुआ तो दोनों पेरेंट्स ने दुआ करना शुरू करी। क्या दुआ? मेरे अल्लाह बताता क्या अल्लाह होगा, ये खाली की आते हैं भाई, खाली से सब दुआ करते हैं तो अल्लाह बताता क्या होता है। तो परवरदिगार अल्लाह से दुआ तलब की, ए हमारे परवरदिगार हमें तू अगर सही व सालिम बच्चा देगा तो हम तेरी शुक्रगुजार होंगे। दुआ करता हर आदमी दुनिया भर का यही चाहता है कि उसका जो बच्चा पैदा तो सही सालिम पैदा हो, कोई बर्थ डिफेक्ट नहीं हो, कुछ कुछ मेंटल रिटार्डेड नहीं हो। हर आदमी भी फिक्र करता है, अल्लाह ने उसकी फिक्र जाहिर करी। लेकिन जब वो जब माँ बाप जो दुआ करते हैं, जब बच्चा बड़ा हो जाता है पेट में, तो सिर्फ अल्लाह ही तरफ रुजू करते हैं, सबको भूल जाते हैं। क्योंकि मालूम है खाली वही है कि रू जाती है अल्लाह के पास, सब उसकी तरफ रुजू करते हैं। फिर अल्लाह क्या कहता, फलम्मा आताहुमा सालिहान जअला लहू शुरका फीमा आताहुमा फतअल्लाह अम्मा युश्रिकून। मगर जब अल्लाह उन्हें सही व सालिम बच्चा दे देता है तो अल्लाह की उस अता में दूसरों को शरीक करार करते हैं, वो जो शरीक करते हैं अल्लाह उससे बुलंद बढ़ता है। जब हो जाता है, जब बच्चा बाहर आ जाता है, जब उसकी परवरिश होती है, तो जब वो बड़ा होता है तो क्या होता है, मीज़ा ने समझा है कि शरीक कैसे करते हैं खड़ा। अब उसकी उसकी कोई स्कूल जाना हो या उसकी बीमारी हो या कुछ भी हो, तो उसमें दुनिया भर को शरीक करते हैं ताकि वो बच्चे की किसी तरह मदद हो, और अल्लाह के साथ दूसरों शरीक करते हैं, दूसरे खुदा को भी मानते हैं, दूसरों को भी लेके जोड़ते हैं, वो खालिस अल्लाह से फिर उसकी फरियाद ना करते हैं। अल्लाह का शरीक किसी को ना कर, जब भी दुआ करें, जब भी तवक्कुल करें, अल्लाह पर तवक्कुल करें, अल्लाह से मांगें, हवाला अलग बेद कर रहे हैं लेकिन मांगे उससे, उसमें कोई उसका शरीक नहीं है। फिर अल्लाह ताला कहता है तुम किस किस से मांगते हो, ये बहुत खूबसूरत आयत है, आदमी रोने लगता है। सुना आया था उश्रिकून माला यखलकू शैन व हुम युखलकून वला जस्ततिउन लहुम नसरन वला अनफुसहुम यनसुरून व इन तदउहुम इला अलहुदा ला यत्तबिउकुम सवाउन अलैकुम अदअतुमुहुम अम अंतुम सामितून। क्या तुम उन्हें शरीक ठहराते हो जो कुछ भी पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए जाते हैं? ये मानते ना, मतलब दो तरह के लोग होते ना शरीक, एक तो बुत होते हैं शरीक अल्लाह के साथ जिसको मानते हैं, दूसरे क्या होते हैं कि अल्लाह के बंदे जो के जिससे कहो कौन हुआ अल्लाह का बंदा, फरिश्ते हुए या जिन्नात हुए या पैगंबरान हुए, उनको भी ये खुदा का शरीक मांगते ना, जिससे कहे जीसस हो गए शरीक, खुदा के बेटे हो गए, या शरीक या इस तरह से उनके अपने अपने सब शरीक हो जाते हैं। तो क्या अल्लाह कहता है, तो दो तरह के शरीक हुए, एक तो बिल्कुल बेजान बुत और दूसरे या तो फरिश्ते या जिन या इंसान, ये भी अल्लाह के साथ में शरीक हो जाते हैं। तो अल्लाह क्या कहता, क्या ये लोग उन्हें शरीक ठहराते हैं जो कुछ भी पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए जाते हैं? जो भी दोनों कैटेगरी है, कुछ भी पैदा नहीं करती है, एक तो बुत है जो बिल्कुल ही बेकार है, लेकिन ये दूसरे भी कुछ भी पैदा नहीं कर सकते बल्कि खुद पैदा किए गए हैं, जो उनकी मदद की इस्तेआत जो ना उनकी मदद की इस्तेआत रखते हैं और न खुद ही अपनी मदद के कादिर हैं। अल्लाह के सामने सब बेमदद हैं और बेकस है अल्लाह के सामने, खुद की मदद कर सकते हैं ना दूसरी मदद कर सकते हैं। जब तक अल्लाह मदद नहीं करे हम अपनी खुद की मदद भी नहीं कर सकते। आज अगर मुझे हार्ट अटैक एक्सीडेंट में आ जाए तो मेरा मामला खत्म हो गया ना, मेरे सांस अल्लाह चला रहा, मेरा खाना अल्लाह हजम कर रहा, हम क्या, हम तो खुद की अपनी मदद नहीं कर सकते, दूसरों की क्या मदद करें? अगर तुम उन्हें राह हिदायत की तरफ बुलाओ तो वो तुम्हारी बात न मानेंगे, ख्वाह तुम उन्हें आवाज दो या खामोश हो, तुम्हारे लिए दोनों सूरतें यकसा हैं। अगर उनको बुतों को बुलाओगे तो तुम्हारी मदद ना करेंगे, और अगर तुम उन्हें आवाज दो या खामोश रहो, तुम्हारे लिए दोनों सूरतें यकसा हैं, सबका यकसा है, कोई कोई मदद नहीं करेंगे। इन्नल लदीना तदउना मिन दुनिल्लाहि अबादुन अम्सालुकुम फदउहुम फलयस्तजीबू लकुम इन कुंतुम सादिकीन।
तुम खुदा को छोड़कर जिन्हें माबूद समझते हो वो तुम्हारी ही तरह के बंदे हैं, तुम उन्हें पुकारो कर देखो अगर वो तुमसे हो तो वो जवाब दें। सब तुम्हारे तरह के बंदे पुकारो देखो अगर तुम्हारा जवाब दे, कोई जवाब नहीं देगा। इस वक्त अगर आने का इस पर दुआ कर रहा हूं, अगर मैं पुकारूं तो मेरी दुआ कौन सुनेगा इसका सिवा अल्लाह के साथ, कौन सुनेगा इसका? वही है जो के शेरक से भी नजदीक है, समी अलीम बसीर, वो उस जवाब देता। और कोई जवाब नहीं था अगर मतलब के अल्लाह ने बताया तो अल्लाह की जात में शरीक न करना। फिर अल्लाह तआला खुद खुशूस अब आगे का आयत उन बुतों की लाई है, अलहुम अलहुम अर्जु हुई यस यमशून बिहा अलहुम आयनी यबकिशून बिहा अलहुम आयनी يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون. کیا یہ پاؤں رکھتے ہیں کہ ان سے چلیں؟ کیا یہ ہاتھ رکھتے ہیں کہ ان سے پکڑیں؟ کیا یہ لوگ آنکھیں رکھتے ہیں کہ ان سے دیکھیں؟ کیا یہ کان رکھتے ہیں کہ ان سے سنیں؟ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ تم اپنے شریکوں کو بلا لو پھر میرے خلاف تدبیر کرو اور مجھے ہرگز مہلت نہ دو. کہا کہ نہ تم اللہ تعالیٰ تک کہہ کر نا کہ کیا ان کے ہاتھ ہیں جس سے وہ مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ کیا ان کے پاؤں ہیں جس سے چلتے ہیں یا ان کے ہاتھ ہیں جس سے وہ پکڑتے ہیں کیا ان کی آنکھ ہیں جس سے وہ دیکھتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں ان کے پاس بس بت ہیں وہ. کیا یہ کان رکھتے ہیں جس سے سنے؟ کچھ بھی نہیں سنتے. پھر اللہ تعالیٰ نے پھر چیلنج کرا کہ کہہ دو ان سے کہ تم سب مل کے کہ تم اپنے شریکوں کو بلا لو سب کو بلا لو اور میرے خلاف چال چلو خلاف تدبیر کرو اور مجھے ہرگز مہلت نہ دو. کوئی کچھ رسول اللہ کچھ نہیں بگاڑ پایا کبھی. اسی طرح ہمارا بھی اگر اللہ پر توکل کریں تو ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑے گا, کچھ نہیں بگاڑے گا. امام خمینی کے لوگ دنیا بھر کے لوگ پیچھے کچھ بھی نہیں ہو. جو آنا تھا اسلامی انقلاب آ گیا. ان ولی اللہ الذی نزل کتاب وہو یتولی الصالحین. میرا حامی تو خدا ہے جس نے کتاب نازل کی ہے اور وہ نیکوکاروں کی حمایت کرتا ہے. اللہ کا توکل. ان ولی بہت زبردست آیا ہے کہ ان ولی الذی نزل الکتاب جس نے کتاب نازل کری ہے وہ میرا ولی ہے, میرا مددگار ہے. وہ صالح اسی پہ توکل کرتے ہیں, صالح اسی پہ توکل کرتے ہیں, کسی وہ شریف نہیں کرتے ہیں. ہاں وسیلہ دیتے ہیں اس کے اولیاء کا جو اس نے وسیلہ دے کے پکارتے ہیں اس کو, جو کہ ائمہ کی سنت ہے. محمد عالم کے دروپ ایسے پکارتے ہیں, ان کا حوالہ دیتے ہیں لیکن پکارتے اس کو, اور وہ ہمارا ولی ہے اور صالحین کا وہ مددگار ہے. والذین تدعون من دونہ لا یستطیعون نصرکم ولا انفسہم ینصرون. اس کے برعکس اللہ کو چھوڑ کر تم جنہیں معبود سمجھتے ہو وہ نہ تو تمہاری مدد کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنی مدد کرنے پر قادر ہیں. جتنے بندے ہیں سب اللہ کے اوپر ڈیپینڈ ہیں. مطلب کہ اس لیے سرکار کی دعا ہوتی تھی. کیا تھی سرکار کی دعا؟ اللہ تو مجھے ایک لمحے کے لیے میرے اوپر مت چھوڑ, مجھے اپنے اوپر ایک لمحے کے لیے مت چھوڑ. سرکار خود اللہ سے گڑ گڑا کے کہتے تھے کہ مجھے میرے ہاتھ میں مت چھوڑ دینا. وہ ان تک الہدا لا يسمعون وتراهم ينظرون اليك وهم لا يبصرون. اور اگر تم انہیں ہدایت کی طرح بلاؤ تو وہ آپ کی بات سن نہ پائیں گے اور آپ کو یہ نظر آئے گا کہ وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں لیکن دراصل وہ نہیں دیکھتے. اور اگر آپ ان کو ہدایت کی طرف بلاؤ گے تو وہ آپ کی بات نہ سنیں گے. یہ بت ہیں, یہ لوگ ہیں, کیا وہ بالکل بے خبر ہیں آپ. اور اگر آپ دیکھ رہے ہو آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں تو کچھ دیکھ رہے بھی نہیں رہے ہیں. اسے دیکھنے والا اللہ ہے, بصیر وہ ہے, وہ سمیع وہ ہے, علیم وہ ہے, وہ دیکھتا سنتا جانتا ہے. اگر وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں لیکن دراصل وہ نہیں دیکھتے. یہ بت جو ہوتے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں لیکن کچھ دیکھتے نہیں ہیں. خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. بہت خوبصورت آیا تھی. تین چیزوں کے اندر اللہ نے سرکار کو بتایا ہے کہ رسالت کو کیسے انجام دینا اور ہم کو بھی سکھایا.
तीन तीन छोटी सी आयत है, इतनी खूबसूरत आयत है, क्या फिर से पढ़ना, खुजुल अफ, खुजुल अफ व अमर बिल उर्फ व अरिद अनिल जाहिलीन, तीन लफ्जों में। इसलिए कुरान का मौजूद है, कुरान इस तरह से बात करता है, पूरे संबंधों को कूजे मर देता है। आप अफू दरगुजर से काम ले, मारूफ का हुक्म दे, चाहे मारूफ का हुक्म दिए जाए और जाहिलों से रुकुरदानी कर ले, तीन चीज करें आप। एक तो आप लोगों को माफ करें, यानी आप जब सारा अंजाम दे रहे हो, मुसलमानों को नहीं हुक्म है कि हम लोगों को माफ करें, अगर हमको इस्लाम का पैगाम पहुंचाना दुनिया में तो पहले माफ करना सीखे, सब्र तो तहम्मुल लेके आए, लोगों माफ करें, सरकार माफ कर देते थे ना, करें और माफ तो करें लेकिन उसके बाद मारूफ का हुक्म दे, अच्छी बातों का हुक्म करते जाए, क्योंकि क्योंकि आप जब आप अमर बिल मारूफ करते हैं तो आपको बहुत सब्र करना पड़ता है, बड़े हिम्मत की काम है, तो आप में ये होना चाहिए, आप में इतनी कुव्वत क्या वो माफ करके लोग गुस्सा करेंगे ना, तो तीन चीज है। एक तो क्या पहले लोग माफ करना सीखे, टिट फाटेट नहीं करेगा वरना कुछ भी नहीं होने वाला है, सरकार की सुन्नत ऐसी नहीं है। आप अल्लाह ताला कह रहा है खुजुल अफ़ वा मुर बिल उर्फ, तो एक माफ करे दूसरे लोगों को, फिर भी नसीहत करते ना अच्छी कामों की और जाहिलों से रुकुरदानी कर ले। अब जो इस जब आप माफ करेंगे तो जाहिल सामने आएगा, जाहिल को पसंद नहीं आता कि उस पर कोई नसीहत हो, तो क्या करता है आपको, आपको ईजा देता है, आपको सब बदतमीजी करेगा, आपके रस्ते को रोकेगा। तो जब वो रू करेगा तो अल्लाह ने कहा उससे रुकुरदानी करे, अब रुकुरदानी से क्या मुराद है, क्या उसको भाग जाए उससे, क्या ऐसा नहीं है, मीजा ने समझा रुकुरदानी से क्या मतलब, उससे रुकुरदानी से मतलब ये कि आप वो जो आपको गुस्सा दिला रहा है आप उसको गुस्से से रिस्पॉन्ड नहीं करें बल्कि आप सब्र कर लें और उससे आप अच्छी तरीके से बात करें ताकि वो बात एस्केलेट नहीं हो जाए, एस्केलेट नहीं हो, वरना क्या कि उसने करा तो आपने भी करा, वो झगड़ा हो गया, शैतान तो ही ज्यादा झगड़ा हो गया, गुस्सा आ जाए, आप सब्र कर लें और उससे मॉडरेशन से काम लें, एहतदाल से उसके साथ काम लें, है ना। तो ये तबलीग की सुकून है, ये आयत तबलीग की सुकून है, हमको भी अगर तबलीग करना है तो इस तरीके से करना है ताकि हम सरकार का पैगाम पहुंचाएं। तो इसमें कुछ हदीसें मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। तो सरकार ने कहा कि जो कि अल्लाह के नजदीक तीन चीजें बहुत ही पसंदीदा है, कि पहली चीज ये कि कोई गलत आपसे कोई आपसे बुराई करे तो आपसे माफ कर दे, वो जो कोई आपसे रिश्ता तोड़े तो आपसे उससे रिश्ता जोड़ ले, वो कोई आपसे कुछ छीन ला उसको दे दे, अल्लाह बड़े मुश्किल काम है लेकिन अल्लाह को ये चीजें खुद पसंद है। फिर सरकार ने फरमाया इसी आयत के दिल में कि मुझे ये हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों को के बर्ताव जब लोग मुझसे बर्ताव करें तो मुझे हुक्म दिया गया कि मैं लोगों को माफ करूं, मतलब मुझे मुझ पर यह है लाजमी लोगों को माफ करूं। अब ये चीज हमें डेवलप होना चाहिए और ये डेवलप जब होती है ये किरदार ये ट्रेड्स का बात है, जबकि आप कुरान से नज़दीक होते हैं, लबे से नज़दीक होते हैं, रूहानी ताकी तब जाके अल्लाह ताला ये चीज़ें हमारे रूह के अंदर जाहिर करता है, ये चीज़ें जो ये सिफात है। अब इसकी बात ये आयतों हैं शैतान के बारे में, अब वो आयतें हैं मैं पढ़ना शुरू करता हूँ, वो इम्मा यंज़अन्नका मिन शैतानी नज़उन फस्तईज़ बिल्लाह إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ إِنَّ الَّذِينَ تَعَوْا إِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ, अगर शैतान आपको उकसाने की कोशिश करे तो आप अल्लाह की पनाह मांगे, बेशक वो सुनने वाला और जानने वाला है। मुत्तकी लोगों की ये कैफियत होती है कि अगर शैतान की असर से कोई बुरा ख्याल उन्हें छू भी जाता है तो वो फौरन समझ जाते हैं और सही रास्ता उन्हें नजर आने लगता है। ये चीज जो है ये जिहाद अकबर है जो हमारे साथ हमेशा चलता रहता है।
ना, 24 घंटे का जिहाद। ये आयत इतनी ख़ास है हमारी ज़िंदगी में, ये पेवस्त हो जाना चाहिए आयत। ये जिहाद अकबर है जो मतलब हमारी जो जो ये अंदर की जो रूह है वो एक कायनात की तरह शैतान का अटैक लगातार चलता रहता है, लगातार चलता रहता है। शैतान हमारे दिल में घुसता है ना, और उसी का अल्लाह जिक्र करता हूँ, यही जिहाद है अकबर। तो अल्लाह क्या कहता, अगर शैतान आपको उकसानी गोश करे, यानी कि गुस्सा दिलाए, वसवसे दिलाए, या किसी गुनाह की तरफ लेके जाए, तो आप अल्लाह की पनाह मांगे, वो रब्बुल आलमीन की मदद मांगे। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लाहौल बिला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, पढ़ते हैं अल्लाह से मदद मांगते हैं। वो सुनने वाला जानने वाला है, वो सुनता जानता कि आप पे हमला हो गया, आप बहुत कमजोर हैं, बगैर अल्लाह की मदद के हम शैतान से लड़ ही नहीं सकते। वो शैतान चाहता कि हम फौरन अल्लाह को बुला के उसके गुलाम बन जाए, वो हमारे घुटने टिकवाना चाहता है। तो अल्लाह क्या कहता है, ऐसा ना करना। क्या कहते हैं, मुत्तकी कौन होते हैं, मुत्तकी कौन होता है अल्लाह का, मुत्तकी लोगों की ये कैफियत होती है कि अगर शैतान की असर से कोई बुरा ख्याल उन्हें छू भी जाता है, जब आता गया कुछ कर लूँ मैं, गुनाह या गुस्सा करूँ, इसने मुझे तकलीफ दी है, ये तो वो फौरन समझ जाते हैं वो सही रास्ता उन्हें नजर आने लगता है। क्योंकि जो शैतान उकसाता ना, उसकी जो उकसाह होती है बेदलील होती है। किसी ने आप गुस्सा दिलाया, आप भी गुस्से में आ जाते हो, तो वो दलील के खिलाफ है ना, उसकी हर चीज बेदलील होती है। आप समझ जाते ना, जब भी कोई वसवसा आया वो बेदलील होता है। आप उसको चाहिए कि उस वक्त आप अल्लाह को पुकारें और अपनी अक्ल को भी इस्तेमाल करें। तो इमाम साजिद ने अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि फरमाया कि इस आयत के ज़िल में कि जब जब बंदा कोई गुनाह करने का सोचता है तो उस वक्त फौरन उसके दिमाग में आ जाता है, वो उससे गुरेज करता है। وإخوانهم يمدونهم في غي ثم لا يقصرون، اور شیطان کے بھائی بندے تو انہیں گمراہی میں کھینچ لیے جاتے ہیں، پھر وہ انہیں بھٹکانے میں کوئی کوتاہی نہیں کرتے۔ اب اس آیت کے بارے میں مرزا نے کیا کہا، وہ إخوانهم جو ان کے بھائی ہیں، يمدوهم في الغي، एक तो शैतान के भाई अल्लाह ने किसको बताया जो के होते हैं फजूल खर्च। ये कौन से शैतान के भाई हैं? शैतान किसका भाई है? शैतान कुफार का भाई है। ये कुफार की आयत है कि ये जो इख्वान हो, मतलब ये कुफार के जो भाई है शैतान है वो इख्वान हो, ये भाई हो किसके? कुफार के। युमतु फी गई, वो उनको गुमराह में खींचे चले जाते हैं। जो मोमिन तो रुक जाता है ना, जब फसवसा पैदा हो मम्मी तो क्या, लेकिन जो कुफार को ये क्या करते हैं शैतान जो उनके भाई होते हैं पूरा खींच के ले जाते हैं, ताकि वो पूरा रास्ते से भटका देता है उसको, वो अपना कोई ब्रेक नहीं लगा पाता है। ये फर्क है मोमिन में और मुशरिक में और काफिर में, वो पूरा चल जाता है। अब हमारा कल्चर ऐसा है कि अगर काफिर मूवी देखने जा रहा है हम भी उसके साथ जा रहे हैं, काफिर क्लीन शो कर रहा हम भी क्लीन शो कर रहे हैं, काफिर भेजा हम भी भेजा, हम तो पूरे पूरे उनकी तरफ खींचे चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा अभी ईमान सालिम नहीं है, ईमान की कमजोरी है, फौरन हमारा ईमान छुपा देते हैं। हमको चाहिए कि हमारे ईमान को खुता करें, अल्लाह पर तवक्कुल करें, वो लड़े उस शैतान से। अगर हम लड़ेंगे तो अल्लाह हमारी मदद करेगा, हमारे दिल में पाकी पैदा करेगा। ये याद है अकबर, इसी से मोमिन मुनाफिक का फर्क मालूम पड़ता है। अल्लाह से तौबा करें, गड़गड़ा है रात को सोने से पहले सोचें क्या क्या गुनाह शैतान ने करवा दिए, कितने हम फिसले, और दूसरे दिन के लिए कहें अल्लाह से अल्लाह मदद कर, दूसरा दिन बेहतर हो, अल्लाह मदद करेगा। वह इदालम तीम आयातिन कालू लौला लौलस्त भय तना वो इदालम तीम आयातिन कालू लौलस्त भय तहा قل انما اتبع ما يوحى الي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون۔ پہلے اس کا ترجمہ پڑھتا ہوں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کو ایکسپلین کروں گا۔ اور جب ان تک کوئی آیت لے کر نہیں آتے
तो वो कहते हैं कि आपने अपनी तरफ से क्यों ना बना ली, आप फरमा दीजिए कि मैं तो उसका इत्तेबा करता हूँ जो वही मुझ पर मेरे रब की जानिब से आती है। यह कुरान तुम्हारे रब की जानिब से बसीरत और साहिबान ईमान के लिए हिदायत और रहमत है। सरकार से मसली किया करते थे, कहते जैसे जब फिर जब आयत आती थी तो मानते नहीं थे और आयतों का मजाक उड़ाते थे, लेकिन ये किस दिल में आता है? जब आयत ना आती थी और तो फिर क्या कहते थे आगे कुफार? ये उसका बयान है कि क्या लगता है, और जब आप उन तक कोई आयत लेकर नहीं आते तो क्या कहते थे वो कि आप अपनी तरफ से तो नहीं बना लेते, मतलब फिर मस्करी करना, फिर मस्करी करना कि आपके पास जो आपने जो फेक बैंक बनाया आते हैं उसमें कोई जोड़ कर देते हमको, क्या आप क्यों वेट कर, इस तरीके की हरकतें करना करते। तो अल्लाह ने क्या जवाब दिया? आप फरमा दीजिएगा मैं तो उसी की इत्तेबा करता हूँ जो वही मुझ पर मेरे रब की जानिब से आती है, ये कुरान तुम्हारे रब की जानिब से बसीरत और साहिबान ईमान के लिए हिदायत और रहमत है, बसीरत और हिदायत रहमत है। वहिदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहू वअन्फितु लअल्लकुम तुरहमून, और जब कुरान की तिलावत की जाए तो उसे गौर से सुनो और खामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। लोग तो पढ़ते ही नहीं कुरान, उनके लिए भी नहीं है, जो पढ़ते हैं उनके लिए आयत है कि इतने मुसलमान है जो कि सिर्फ रमजान में कुरान पढ़ते हैं, शर्म आना चाहिए। कुरान की कम से कम 10 आयतें पढ़ना, जो नहीं पढ़ता 10 आयतें रोज की वो तो सरकार कहते हैं वो लोग उन्होंने जुल्म किया, सरकार फरमान है। तो क्या तो इस आयत में क्या है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो उसको सुनो और खामोश रहो, तो गौर से सुनो और खामोश ताकि तुम पर रहम किया जाए। फिर तो क्या करो, सुनो उसको ताकि कुछ समझ ना आए, और खामोश रहो बातचीत ना करो ताकि तुम पर रहे हो, मतलब कुछ तुम्हारे दिल में जाए ना करो। ये खसूसन आयत इसलिए आई कि इसके अंदर अलग अलग एक्सप्लेनेशन मीजान में कि एक सहाबी मासूम के पास आया कि जब मैं नमाज पढ़ता हूँ तो बाजू में कोई कुरान की तिलावत करता तो मैं उस वक्त क्या करूँ, कहा कि जब वो जो तिलावत करे कुरान की आए तो तू उस वक्त खामोश हो जाता, उसको सुन वो ख़त्म करे तो आगे बढ़। ये आयत खसूस इसलिए आई कि जब पेश इमाम जब सूरह पढ़ता आप पीछे खड़े रहते आप उसे सुनना, आपको नहीं पढ़ना। ये कुरान है मोमिन, कुरान की इज्जत है, कुरान की इज्जत है। तो हमने कुरान छोड़ रखा, कुरान दूसरों ने पकड़ लिया है, दूसरे कुरान हाफिज है, दूसरे दिन में कुरान पढ़ते हैं हमसे, हम सरकार मोला मुत्तक क्या कह के गए थे कि देखो कोई आगे नहीं निकलता कुरान से, हमको तौबा करना चाहिए, हमको सोचना चाहिए इमाम मेहदी क्यों नहीं आ रहा है, अभी हमने कुरान की ट्यूनिंग नहीं ली है, अभी हमें नूरानी पैदा नहीं हुई, अभी हमें वो शुजात पैदा नहीं हुई है। वस्कुर रब्बिका फी नफ्सिका तदर्रुअन व खीफतन व दूनल जहर मिनल कौली बिल गुदूवी व आसाली व ला तकू मिनल गाफिलीन। ये आयत आई है अल्लाह से दुआ कैसे करना, अल्लाह से मुखातिब कैसे करना, ये आयत का साथ देख लें आप, और तुम अपने रब के को दिल ही दिल में तदर्रुअन को जारी और खौफ से याद करो, और धीमी आवाज में सुबह शाम याद करते रहो, और गाफिल उम्र से न हो जाना। अल्लाह की क्या आपसे तवक्का कि अल्लाह को आप गिड़गिड़ा के भीख मांग के और खौफ में याद करो, दो कैफियत अल्लाह ने बताई, एक गिड़गिड़ा में मांगो तदर्रुअन, बखीफत खौफ में मांगो तदर्रुअन, जब आप गिड़गिड़ाते हो आप अल्लाह से उम्मीदवार होते हो, और जब आप खौफ में होते तो आप अल्लाह से थोड़ा दूर हट जाते हो ताकि आप खौफ और अल्लाह से, अल्लाह के दो तरह के नाम है, एक तो जमाली नाम है जिसमें अल्लाह का हुस्न जाहिर होता है, खूबसूरती जाहिर होती है तो हम अल्लाह के पास जाते हैं, और एक है जलाली नाम जिससे अल्लाह का खौफ जाहिर होता है, दोनों उसकी सिफात है, तो दोनों नाम वो दोनों तरह के नाम उसकी सिफात है, तो उन्हीं सिफात के जरिए आप उसे रुजू करें, मतलब जब जमाली नाम दिल में आए तो आप अल्लाह की तरफ जाए मुड़ के, और जब जलाली नाम आए तो आप थोड़ा टुकुर हट के फिर अल्लाह से खौफ में अपने आप से अल्लाह से दुआ करें दिली दिल में, दिली दिल में चीख के नहीं। फिर दूसरी तरह से अल्लाह ने कहा नहीं ऐसा भी नहीं करना, लेकिन धीमी आवाज में बस कुछ पुकारो
और सुबह और शाम पुकारो। इसमें खुसूसन इससे मुराद हमारी नमाजें हैं जो हम अल्लाह को पुकारते हैं नमाजों के अंदर। इन्नल्लज़ीना अंदर रब्बिका ला यस्तकबिरूना अन इबादतिही व यसब्बहूनहु व लहू यस्जुदून। तो अल्लाह सुब्हानहू ने क्या फरमाया कि जो भी तुम्हारे रब से मुकाम तकरुब रखते हैं वो कभी उसकी इबादत से मुंह नहीं मोड़ते हैं और उसकी तस्बीह करते रहते हैं और उसकी हुजूर में सजदा रेज रहते हैं। तो तीन खसूसियात बताई जो अल्लाह से मुकर्रबीन जो है। कौन है मुकर्रबीन? मुकर्रबीन के अंदर से फरिश्ते नहीं है। मुकर्रबीन जो अल्लाह से कुर्ब रखते हैं कौन है? पैगंबरान है, अइमा ताहिरीन है, ये लोग हैं। ये क्या करते हैं? ये लोग तकबूर नहीं करते हैं, ये लगातार अल्लाह को याद करते रहते हैं, हर वक्त अल्लाह की याद में मसरूफ रहते हैं। किस तरीके से मसरूफ होते हैं? तो तकबूर नहीं करते हैं और उसकी तस्दीक करते रहते हैं। ये जो कैफियत है, ये मीज़ान ने क्या कहा, ये जो कैफियत है फिजिकल कैफियत नहीं बल्कि स्पिरिचुअल कैफियत है। जब तकबूर नहीं करते हैं तो ये स्पिरिचुअल कैफियत है, रूहानी कैफियत है। वो जब तस्बीह करते हैं तो दिली दिल तस्बीह करते रहते हैं, अल्लाह की दिली दिल में तस्बीह चलती रहती है। और जो सजदा भी करते हैं तो वो दिली दिल में सजदा होता है, तो अल्लाह हमेशा अल्लाह की बारगाह में उनका सर झुका रहता है, सजदा रेज रहता है। ये वो लोग तकरुब में सबकत हासिल करते हैं। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, मोहर्रम के दिन चल रहा है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, जो लोगों के जबकि जब उनका सर चले गया था नाइक के पास, जब रात में रखा था उस सर को, तो उस सर में से नूर निकल रहा था और उस नूर में से जब उसने सुना तो मौला हुसैन की तस्बीह की आवाज आ रही थी, बहुत पत्तों से उनकी मम्मी या हुसैन है जिन्होंने के सरकार की भी तस्बीह करी अल्लाह की। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।